हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसे सिरप्स की जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे अगर आपको खांसी की समस्या है। तो खांसी की समस्याओं में यह आप सिरप ले सकते हैं। तो कैसे लेनी है आपको पूरी जानकारी हम लेंगे इस वीडियो में। तो पहला जो हमारा सिरप है दोस्तों वो है एस्कोरिल LH सिरप, जो कि एक ब्रोंकोडाइलेटर है और ये अच्छा काम करता है। अगर आपको खांसी की समस्या है तो आप इसे 10 से 15 ml ले सकते हैं अगर आपकी एज 18 साल से ऊपर है। और MRP प्राइस की बात करें तो ये आपको 129 रुपये की MRP पे देखने को मिलता है। तो आप इसे ईज़िली सभी मेडिकल स्टोर से परचेज़ कर सकते हैं। और 100 ml का ये सिरप आता है दोस्तों। इसे आप पिएं अगर आपको खांसी आ रही है, काफ़ी इफ़ेक्टिव है। बढ़ते हैं दूसरे मेडिसिन की तरफ। दोस्तों अगली सिरप है हमारे पास टस्क्यू DX, और ये हेल्पफुल है जिनको भी सूखी खांसी आती है तो उसके लिए बढ़िया काम करेगी। आप इस सिरप को ले सकते हैं। और इसकी MRP प्राइस की बात करूं तो ये आपको 99 रुपीज़ की MRP भी देखने को मिलेगी। तो इसमें दोस्तों डेक्स्ट्रोमॉर्फन HBr एंड क्लोरफिनरमीन देखने को मिलता है। 100 ml की ये बॉटल होती है। सूखी खांसी के लिए बढ़िया है। और डोजेज़ मैंने जैसा कि बताया 1 से 2 ढक्कन पी सकते हैं अगर आपकी उम्र 18 से 20 साल है। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट मेडिसिन की तरफ। तो एक बात जान लीजिए, ये जो मेडिसिन है टस्क्यू DX, ये शुगर फ्री है जैसा कि आप देख सकते हैं, और बढ़िया काम करती है जिनको भी सूखी खांसी की समस्या है। दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो ये भी सिरप के फॉर्म में है और काफ़ी चीप प्राइस में अवेलेबल है। काफ़ी सस्ती ये मेडिसिन होती है। आस्थालीन नाम से ये मेडिसिन आती है, जिसको कि मैन्युफैक्चर करते हैं सिप्ला फार्मास्यूटिकल्स वाले। काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मानी जानी कंपनी है दोस्तों ये। और ये मेडिसिन आपको सिर्फ़ और सिर्फ 20 रुपये की MRP पे देखने को मिलती है। काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है ये। तो इसे आप ले सकते हैं 1 से 2 ढक्कन दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं दोस्तों। और ये जितनी सस्ती है उतनी अच्छी भी है, उतनी ही इफ़ेक्टिव है। तो दोस्तों नेक्स्ट मेडिसिन की बात करें तो हमारे पास है एस्कोरिल D+। ये भी सूखी खांसी के लिए बेहतरीन सिरप है और ये आपको 141 रुपीज़ की MRP पे देखने को मिलती है। और डोजेज़ मैंने बता रखा है, तो आप इस मेडिसिन को लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो। जय हिंद।